क्या आपको पता है कि दुनिया भर की सरकारों को ना उनके लोगों द्वारा पिछले 40 सालों से एक कॉमन मतलब कि एक जैसी शिकायतें सुनने को मिल रही हैं बड़ी मात्रा में, है ना। जिसमें लोग कह रहे हैं कि उन्हें एक बहुत ही मतलब मिस्टीरियस तरह का साउंड सुनाई देता है, एकदम रहस्यमयी तरीके से, है ना, जो उन्हें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। अगर आंकड़ों की बात करें ना तो दुनिया भर के तकरीबन 2% लोगों ने इसे सुना है ना और शिकायतें की हैं, और तब इसे द हम साउंड का नाम दिया गया। पहले तो दुनिया भर की सरकारों ने ना इसे किसी प्लेन या फाइटर जेट की आवाज़ समझकर ना ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब दुनिया भर में इसके केसेस बढ़े तो वैज्ञानिकों का ध्यान इसकी तरफ गया, है ना। और दुनिया भर के तमाम कोशिशों के बाद भी वैज्ञानिकों के हाथ कुछ भी नहीं लगा आज भी, और आज भी ये शिकायतें सुनने को मिलती ही रहती हैं दुनिया भर के लोगों द्वारा, है ना। लेकिन सारे वैज्ञानिक और स्पेस एजेंसियां भी इसके सोर्स मतलब कि ये जो साउंड है ना उसके सोर्स का पता लगाने में नाकाम रही हैं, और आज भी ये पूरी तरह से एक रहस्य बना हुआ लोगों के बीच और दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए। बहुत अजीब है ये पूरा का पूरा साउंड और पूरी की पूरी घटना, है ना। खैर, वीडियो और फैक्ट अगर पसंद आया ना तो लाइक शेयर एंड कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।